हमारे तो दिवाली की शॉपिंग हो चुकी है। ये देखिए हमने हर पटाखा ले लिया है, फूलझड़ी ले ली है, रॉकेट ले लिया है और ये लाल लड़ी वाला जो बम आप देख रहे हो ना, ये हॉट सेलिंग, ये भी ले लिया है हम लोगों ने। और बहुत सारे पटाखे हैं भैया, दिखा तो नहीं पाऊंगा, शॉप दिखा देता हूँ। लेकिन आपको यहाँ पे पटाखों की वैरायटी 5 रुपए से स्टार्ट हो रही है और यहाँ पे आपके लिए हर तरह के पटाखे देखिए, ये बड़े बड़े आपको अनार मिल जाएंगे, ये देखिए सूतली बम है, VIP बॉम्ब्स हैं और इसके अलावा जमीन चक्कर आप लोग देख सकते हैं। ये सारे पटाखे को मिल जाएंगे होलसेल में। मेरा कोई भी पेज फॉलो करके आएगा, कितना लेस मिलेगा एक बार जान लेते हैं भैया, कितना लेस दे दोगे? ये 60%। 60% लेस दोगे हर फॉलोवर को, क्या बात है। तो भैया आ जाओ फटाफट से जयपुर में।